बंदर और किसान तपती रेत में सपना लेकर घर बनाते हैं। बंदर पेड़ों से फल, तालाबों से पानी लाता है। किसान पत्थर तोड़कर खून पसीने से ईंटें जमाता है। महीनों की मेहनत से सुंदर घर खड़ा होता है। दोनों चैन की सांस लेते ही हैं कि काले बादल गरजते हैं, आंधी आती है और बाढ़ सब बहा ले जाती है। बंदर फूट फूट कर रोता है, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।